the best accessory you can wear. Always tell everyone, you can have an old pair of jeans and one ganji and walk into a room, and if you're fit, I think you own the room. And if you're not fit and somebody else comes with the biggest diamonds and the best sari, what will you remember? You remember the diamonds, but you remember the person here. So always remember, the look is important. A lot of people may say inner beauty. There was one joke on this, okay, where there was a beauty contest and, you know, I know this is fat-shaming age and all, but don't glorify overweightness. That is my message to everybody. Then you're going for bariatric surgery. So that's a totally different field. It's got nothing cosmetic in it or aesthetic. Only dance helps you to stay that way. But I think dance has helped me mentally be very, very happy. And I think fitness or being, you know, like doctors say, the glow on your face or the way you're looking, I think it's a lot to do with how you feel from inside as well. So if you're happy from inside, it just starts to come out automatically in your body as well. But it's not just dance. It is also a lot of diet, I must admit that. And I think the older one is getting, the more difficult it gets. So there was a time I would eat my last meal at 8 o'clock. And then it became 6 o'clock. And now it's become 5 o'clock. So it's just getting more difficult. And also I think the stress of the industry, honestly, like we were just discussing about it, as to now, especially now that there are so many fantastic dancers who have come up, and we have to be also there in the market, in the business, so we have to take care of ourselves. They have to look good, they have to perform at all times. And you know, of late I've seen and read so many stories of actors passing away, getting heart attacks. Right. Of course they must be taking the star pictures either off the shelf and to keep to the peer pressure of looking good, getting enough roles. There have been actors who have done very well in the past and now they're like history, you know, so they want to be relevant in today's day and time. So I feel bad, but being at the seat today, I had a channel and an OTT by the name of Atrangi, and every day I get to see so many people. You know, we tend to forget our own actors. I mean, we want Smriti, Parvati back in the days. Of course, web has opened up a lot of avenues for actors, but you don't have to just be thin and look good. There is a lot of work for... It is a body shaping process. Okay. So if you have diet, suppose you are overweight, you have exercised, diet, your skin is now hanging loose. Right. There are certain areas of fat in the body which is not growing. So there are certain areas, some people, you know, especially ladies with saddlebags or their patas. So whatever they do, it will not go. Then you come and get liposuction done and it will work perfectly. Or you have a little abdomen fat and you want the six packs. It's a dream to have six packs. Yeah. So you were talking about medication. People take, all these guys take all these caffeine tablets and, you know, oh, these fat burners. So they cause, they increase the heart rate. And when you combine them with clenbuterol and ephedrine and fluoroephedrine and all those things, they cause cardiac arrhythmias. The heart rate goes so high that it starts misbehaving. I'm looking up. I'm here. कार्यक्रम जो था रीना बोगरे जी ने उसका आयोजन किया था, बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आकर के. इट वॉज टॉपिक अबाउट कॉस्मेटिक सर्जरी एंड फिटनेस, क्या हमें करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए. एंड डॉक्टर अमोद राव हमारे साथ में, कितने
बहुत अच्छी बात की अबाउट प्लास्टिक सर्जरी एंड वी वर टॉकिंग अबाउट हाउ इम्पॉर्टेंट फिटनेस इज़ हमारी इंडस्ट्री में, किस तरह से फिटनेस जो है इम्पॉर्टेंट कितने मायने रखता है हम सबके लिए और सबको फिट रहना ही चाहिए, डाइट करना ही चाहिए। कितना लेवल का आप लोग करते हैं वो हर किसी पर निर्भर करता है मेरे ऊपर, बट फाइनल हम लोग का जो डिस्कशन बात यही हुई कि दोनों का कॉम्बिनेशन जो है आजकल के ज़माने में दोनों कॉम्बिनेशन जो है ब्लॉक्स बेस्ट है। मैं यही बोलूँगा, एक बहुत अच्छी कविता है गोपाल दास नीरज जी की, दुख में नाचो सुख में नाचो जीवन है ताता तैयारे, दुख में नाचो सुख में नाचो जीवन है ताता तैयारे, कौन रजाने कब उड़ जाए सांसों की सोन चिड़ैया रे। सो हमेशा डांस करते रहिए, खुश रहिए, बिकॉज वही आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ। आई थिंक ये बहुत ही अच्छा इवेंट पायल और रीना जी ने ऑर्गेनाइज किया है और मेरे ख्याल से ऐसे इवेंट्स हमें हमारे प्रोडक्शन हाउसेज और एक्टिंग शूटिंग हाउसेज में भी करने चाहिए, बिकॉज ये ऐसी चीज़ है जो आज सब लोग इन्फॉर्म होना चाहते हैं, मतलब कैसे डांस से हम लोग अपने आप को फिट रख सकते हैं। डॉक्टर राव जैसे बता रहे थे, ये सब जानना चाहते हैं। लीना हर्सेल्फ, मतलब वो खुद इतना फिटनेस में रही हैं 30 इयर्स, और आज की डेट में आई थिंक पैसा नाम फेम मनी सब कुछ एक तरफ है, बट हेल्थ जैसे हम लोग बोलते हैं इनर हेल्थ आउटर हेल्थ, क्योंकि जैसे लीना जी ने कहा कितना भी लोग बोलते हैं इनर हेल्थ, सबको बाहर से अच्छा दिखना पसंद है, अच्छे कपड़े पहनना पसंद है, पिक्चर्स में अच्छा दिखना पसंद है, तो ये काफ़ी ही एजुकेटिव था एंड इनफैक्ट मैं ये लेसन अपने उधर प्रोडक्शन में ले जाऊँगी एंड आई विल लुक फॉर एन अपॉर्चुनिटी कि जहाँ पे मैं इन लोग सबको ला सकूँ एंड प्रॉबेबली अपने एक्टर्स के प्रॉबेबली एक दो सेट जहाँ मेरे साथ है वहाँ उनको लेके ऐसा टॉक करूँ, बिकॉज यू विल बी सरप्राइज कि सब लोग के इतने सवाल होंगे, बिकॉज हेल्थ में आजकल सब लोग इतने ज़्यादा मतलब गुस्से में, जो बहुत अच्छी बात है, एंड एक्सपर्ट्स से अच्छा कौन होगा ये आंसर करने के लिए। जैसा कि संदीप ने कहा कि आप नाचेंगे तो आप अंदर से खुश होंगे, तो वो नाचना एक ज़रिया है। मैं तो बोलती हूँ जो भी आपको खुशी दे, कितने लोगों को ट्रैवल करना पसंद है, कितने लोगों को माउंटेन्स पसंद है, तो जब आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको नीचे ला रही है, मुझे भी पता है कि ज़िंदगी में सबकी दिक्कतें हैं, लोगों को पैसे कमाने हैं, लोगों को सर्वाइवल चाहिए है, बट मेरे ख्याल से थोड़ा टाइम अपने लिए निकालना और थोड़ा रिसोर्सेज अपने लिए निकालना जिसके लिए आप कमा रहे हैं, ठीक है मटीरियलिस्टिक चीज़ें आज गाड़ी है, हम फैंसी गाड़ियों में आते हैं, मतलब आज मैं यहाँ पे ओला में आई वैगन आर में तो किसको पता है, कोई मुझे वहाँ पे रिसीव कर रहा है, आई डोंट थिंक एनीवन केयर्स। मेरे को था कि मैं स्ट्रेस नहीं लूँगी ड्राइव करने का ऑल द वे फ्रॉम टाउन टू हियर, बिकॉज मेरा ड्राइवर नहीं था, तो ये एक्चुअली हमारे खुद के बनाए हुए प्रेशर है। उन्होंने इतने पैसे कमाए करे कभी खुशी नहीं हुए, सिंगापुर में थे, हांगकॉन्ग में थे, आज वो लोग जैम बना रहे, मेरी एक फ्रेंड है वो सारी औरतों को लेके हैंडीक्राफ्ट की चीज़ें कर रही है, तो आई थिंक वही है कि आपको कहीं ना कहीं अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करना है कि ये मुझे खुशी देता है और मुझे यही, मतलब आपके सामने लाइव एग्जांपल संदीप जी का, उन्होंने कभी ऐसे डाइवर्ट नहीं किया अच्छा यहाँ पे ये करियर तो मुझे ये लेना चाहिए, उनको जो खुशी मिली कॉम्पिटिशन आया गया, बट जो आपका एक अस्तित्व और पर्सनैलिटी और स्टैंडिंग है वो कहीं नहीं जाता, वो हम बाहर के लोगों से जो होता है चार लोग बोलते हैं ये बहुत अच्छा है, तो करेगा यार, सब अच्छा करने के लिए आए हैं, इससे हमारा कुछ कम नहीं हो जाता, कोई और अच्छा कर रहा है तो हम भी अच्छा ही कर रहे हैं, तो वो जब आपकी स्थिति हो जाती है माइंड की जिसको करने में बहुत टाइम लगता है, सर नहीं हम शायद 30 साल ही कर चुके हैं, 30 साल ये या जितने साल मैंने करा है 20 साल, तो हम अपने आप को उतना स्ट्रांग बना चुके हैं, जो नए लोग हैं वो शायद उतने प्रेशर में नहीं ले सकते, बट दे हैव टू फाइंड द कॉलिंग। हमारे टाइम पे हमारे को कोई उंगली और हाथ लेके नहीं गया था, हमने खुद ही अपने आप को करा था, आजकल तो टूल्स हैं, लोग हैं जहाँ पे ले सकते हैं मदद। आई थिंक जितने ज़्यादा वर्कशॉप्स होंगे ऐसे इंफॉर्मेटिव वर्कशॉप, ये लोग टाइम निकाल के आ रहे हैं आप बताए, तो ऐसे जो इंफॉर्मेटिव वर्कशॉप्स हैं जो मिथ्स होते हैं लोगों के बारे में दिमाग में वो निकल जाते हैं, जो फियर चेंज और बोले और लोग एक्सरसाइज फिटनेस सीरियसली लेते हैं एंड इवन समथिंग लाइक अ टैबू टॉपिक जो कॉस्मेटिक सर्जरी, इसके जो लोगों को लगता है साइड इफेक्ट्स होते हैं मौत होती है वो नहीं है, ये क्लियर लोग
का बैकिंग सब कुछ कम इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया पे सब ना फॉलो करें और जाके डॉक्टर से मिल के पूछ लें, उसके बाद आप अपना डिसीजन जो है उसके बाद ही देखें। तो इंस्टाग्राम पे देखें या किसी स्टोरीज पे देखें, सब सब लोग बता रहे हैं सर्जरी करेंगे, आप अपेंडिक्स सर्जरी भी करोगे तो मरने का चांसेस है, उसे ज़्यादा कुछ नहीं है, कम कुछ नहीं। And this is like an extension. क्या होता है अगर आप अच्छी lifestyle, life is all about lifestyle management. अगर आप अपनी अच्छी lifestyle management, you know, अच्छी चीज़ें खाएं, if not necessary expensive. अगर किनोआ किनोआ बोलते हैं सब, राजगिरा is much better than किनोआ. सिर्फ किनोआ imported है, इसके लिए वो marketing gimmick है, पर अपने जो चीज़ें हैं वो भी है, राजगिरा है, कितने सारे ऐसी चीज़ें हैं ये जो आप खा सकते हैं। इट इज़ वेरी वेरी क्रूशियल टू हैव लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट, तो दिस बिकम्स अ सप्लीमेंट फॉर यू एंड इफ यू कंबाइन मोर यू मेक गुड। एंड वन वेरी गुड पॉइंट जो है इंस्टाग्राम एंड फेसबुक या जो भी सोशल मीडिया है, एवरीबडी इज़ अ फिटनेस इंस्ट्रक्टर, एवरीबडी इज़ अ डाइटिशियन, यू नो, खुद ने वेट लॉस किया, मैं डाइटिशियन बन गई। ऐसे नहीं होता है, बिकॉज हर एक बॉडी अलग होती है, हर एक को, कई जनों को डायबिटीज होती है, कई जनों को हार्ट ट्रबल होता है, कितने अलग अलग चीज़ें होते हैं, थायरॉयड होता है, इधर सभी कॉम्प्लिकेशन, और उस हिसाब से डाइट है। अगर मैं आपको बोलूँ उठ कर 5 बजे खाना खाओ और आप उठ रहे हो 12 बजे क्योंकि आपका नाइट शिफ्ट है, तो आप ये डाइट फॉलो नहीं करते। सो दिस इज़ लाइफ स्टाइल मैनेजमेंट।